हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? इस आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो वैसे यहाँ पर तमिल देखिए समझाऊँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो वैसे क्या आपके पास Redmi का 12 5G डिवाइस है? जी कैसे, अगर आपके पास Redmi का 12 5G डिवाइस है, आप लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे पास में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, कैसे ठीक करें। तो वैसे यहाँ पर मैं इस फोन को 100% फिक्स कराऊँ उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो की लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट कर देने की कोशिश करता हूँ। गाइस आपका सवाल है, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से लास्ट अपडेट किया है, हमारा डिवाइस का स्पीकर है साउंड कम हो चुका है या आवाज़ ही नहीं आ रही है। किसी भाई का सवाल है हमारा मोबाइल पानी में घुस चुका है, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। किसी भाई का सवाल है स्पीकर में धूल मिट्टी चाहिए जिसकी साउंड कम आ रहा है, कैसे ठीक करें। स्पीकर के रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। मैं यहाँ पर आपको लेकर चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर जो आपको टिप्स एंड सेटिंग बता रहा हूँ, सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है। आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहले आपको जाना सेटिंग के अंदर। जैसे आप सेटिंग में आओगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा अबाउट फोन। जैसे किसी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है, हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रही है, साउंड कम हो चुका है या आ नहीं रहा है, कोई अदर प्रॉब्लम आ रही है अपडेट करने के बाद। तो एक चीज़ बोलना चाहूँगा, कभी कभी अपडेट के साथ में बग आ जाते हैं जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपके स्पीकर में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि बग फिक्स अपडेट को डील करेंगे, उसमें आपके बगें फिक्स हो जाएंगे। तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है। देन यहाँ पर आपको ना नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको यहाँ पर एडिशनल सेटिंग का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करोगे, यहाँ पर सबसे नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा एसबिलिटी में, एसबिलिटी, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसबिलिटी पे आओगे, यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन मिलेंगे, जनरल, विजन, हेयरिंग, फिजिकल। तो आपको तीसरे नंबर पर क्लिक करना है हेयरिंग वाले पे। जैसे कि यहाँ पर हेयरिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको ऑडियो बैलेंस को चेक करना है कि लेफ्ट की साइड दिखा रहा है ऐसे करके कि राइट की साइड दिखा रहा है। यहाँ से होता क्या, जनरली स्पीकर को यहाँ पर ऑन ऑफ करना होता है तो आप कर सकते हो। एक स्पीकर को बंद करना है तो लेफ्ट या राइट कर देना, ऊपर नीचे वाला स्पीकर आप बंद कर सकते हो। तो आपको यहाँ पर करना क्या है, इसे आपको बीचों बीच में ले जाकर लगा देना है। जैसे आप इसे बीचों बीच में ले जाओगे, ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा, लग जाएगा। स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगी, दोनों स्पीकर में साउंड प्रॉपर तरीके से आने लगेगा। बाई चांस किसी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ है बीचों बीच में, फिर भी साउंड आ नहीं रहा है या कम आ रहा है, तो आपको होना क्या, एक बार लेफ्ट या राइट करने के बाद इसे दोबारा से बीच बीच में लगा देना है। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, वो नहीं रुकेगा और प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा, सबसे पहली बात। देन आपको आना है बैक। अब जैसे किसी भाई का सवाल था हमारे स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से पानी भर चुका है, उसके लिए आपको गूगल पे जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे आप इतना सर्च करोगे क्लियर स्पीकर, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर। इस पर आपको क्लिक कर देना सिंपली। जैसे इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको एक बटन से दिखाई दे रहा है पानी से निकलता हुआ, इस पर आपको क्लिक करना है। हालांकि यहाँ पर आपको ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं क्योंकि वेबसाइट बिल्कुल फ्री है, तो आपको ऐड वगैरह दिखाई देंगे। ऐड पर बिल्कुल ध्यान नहीं देना, देख सकते हो ऐड आ गया, नीचे से ऊपर से भी ऐड आ सकता है, ठीक है। तो आपको ये बटन से दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। चलिए हम क्लिक करते हैं। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउडली साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी आपके स्पीकर में ये निकाल कर फेंक देगा, पूरी तरह से स्पीकर क्लीन हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में से साउंड आने लगेगा इस सेटिंग को फॉलो करने के बाद। एंड पता नहीं आपको आवाज़ आई होगी कि नहीं आई होगी, क्योंकि मेरे डिवाइस में माइक लगा हुआ है तो मुझे नहीं आई। मैं एडिटिंग करूँगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा, बट आप इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा और आप लगातार इसे 20 सेकंड तक चलने देना है, 2-3 बार चला देना इसी से ऑन। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ऑन होगा, इस पर क्लिक करोगे तो ऑफ होगा, ठीक है। एंड यहाँ पर आपको आना है बैक। जैसे कि यहाँ पर बैक आओगे, अब आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो चुका है। प्लीज़ और प्लीज़ जाकर चेकआउट करो, धूल मिट्टी वगैरह पानी वगैरह कुछ भी हो स्पीकर में से बाहर निकल गया होगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। कोई सवाल है आपका कमेंट कर सकते हो। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना है।